आसमान में अक्सर आपने एरोप्लेन के पीछे ऐसी सफेद लाइन जरूर देखी होगी। इन लाइंस को कॉन्ट्रेल्स या कंडेंसेशन ट्रेल्स कहते हैं। ज्यादातर लोगों को लगता होगा कि ये सफेद लाइंस हवाई जहाज से निकलने वाले धुएं से ही बनते होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल कॉन्ट्रेल्स भी एक प्रकार के बादल ही होते हैं, लेकिन ये आम बादल से अलग होते हैं। इस तरह के बादल तभी बनते हैं जब एरोप्लेन धरती से 8 किलोमीटर ऊपर -40 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर के उड़ रहे होते हैं, क्योंकि रॉकेट और हवाई जहाज के एग्जॉस्ट से एरोसॉल्स निकलते हैं और आसमान की नमी कंडेंसेशन प्रोसेस के कारण इन एरोसॉल्स के साथ जमकर कंट्रेल्स बनाती है, लेकिन विमान के गुजरने के कुछ देर बाद ही ये गायब हो जाती है।